आप सभी दोस्तों का हमारे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए जानते हैं। ज्यादा उबासी आती है तो हो जाएं सावधान, बढ़ रहा है इन बीमारियों का खतरा। वैसे तो उबासी आना एक सामान्य प्रक्रिया होती है। ज्यादा थकान या नींद की कमी के कारण उबासी आने लगती है, पर कुछ लोगों को जरूरत से ज्यादा उबासियां आती हैं। ऐसे में उन्हें लगता है कि थकान या नींद पूरी न होने के कारण उबासी आ रही है, पर हम आपको बता दें कि आपका ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। ज्यादा उबासी आने का कारण सेहत से जुड़ी कुछ समस्याएं हो सकती हैं। जैसे, अगर किसी व्यक्ति का लीवर खराब हो तो ऐसे में उसके शरीर में बहुत ज्यादा थकान होने लगती है। थकान होने पर उबासी आती है। अगर आपको भी बहुत ज्यादा उबासी आ रही है तो फौरन अपने लिवर की जांच करवाएं। एक रिसर्च के अनुसार ज्यादा उबासी आने का कारण ब्रेन ट्यूमर भी हो सकता है। ब्रेन ट्यूमर होने पर पिट्यूटरी ग्लैंड दब जाता है, जिससे उबासियां आती हैं। डॉक्टर के अनुसार दिल और फेफड़ों से जुड़ी बीमारियों के कारण भी ज्यादा उबासियां आती हैं। जब दिल और फेफड़े सही तरीके से काम नहीं करते हैं तो अस्थमा की समस्या भी हो सकती है। अक्सर तनाव के कारण ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और दिल की धड़कन कम हो जाती है। ऐसे में ऑक्सीजन ब्रेन तक नहीं पहुंच पाती है। इस स्थिति में उबासी के द्वारा शरीर में ऑक्सीजन का सप्लाई होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।